أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. افسر خان میرا نام ہے، سابقہ ٹریڈ یونین صدر. تو میں آج جو بڑی افسوس کے ساتھ مجھے یہاں پہ اس کنفرنس میں آنا پڑا کہ ایک سیڑھی میں نے خود رکھی تھی الیکشن کا، قبیل آباد ڈاسو کا بازار کا، تو اس کی 3 سال مدت رکھی تھی. ڈی سی نے ہمیں ڈی سی کی وسادت سے ہم نے الیکشن کروایا، اس کے بعد 3 سال پورے ہو گئے. جو صدر تھا وہ استعفی دے کر چلا گیا، اس کے بعد الیکشن نہیں ہوا آج تک. میں نے کئی درخواستیں دی ہیں ڈی سی صاحب کو، 2 ڈی سی بھی تبدیل ہو چکے ہیں. تو آج بھی میری گزارش موجودہ ڈی سی صاحب سے، اس کو میں نے درخواست دی ہوئی ہے، تو اس نے ایس ای صاحب کے ذمہ لگا دیا کہ یہ آپ کا فل فور الیکشن کرائے گا. میرا ڈیمانڈ ہے کہ ابلار کا الیکشن فل فور الیکشن ہو. یہ ٹریڈ یونین کے نام پہ ایک جیلی کمیٹی بنی ہوئی ہے، یہاں پہ جن لوگوں کے نام لکھے ہیں ان کو بھی پتہ نہیں ہے کہ یہ کون ہے کیا نہیں. اپنے طور سے انہوں نے کئی لوگوں کے نام لکھے ہوئے. تو میری گزارش یہ ہے کہ یہ ابھی لوگوں کو بلیک مین کر رہے ہیں، اداروں کے پاس جا رہے ہیں، اور یہ مولانا ولی اللہ صاحب جو ہے یہ اپنے آپ کو صدر کہلاتا ہے، اداروں کے پاس جاتا ہے. مجھے ساری انفارمیشن مجھے ملتی ہے. تو یہ خدارا، یہ ان کے باتوں پہ آپ لوگوں نے کوئی بھی کام نہیں کرنا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہماری ٹریڈ یونین ہے ہی نہیں ہے بازار کی. اب گزارش یہ ہے کہ ایس ای صاحب نے خود بازار کے خود 2 دفعہ ان کو بلایا ہوا، ٹائم دیا، مجھے بھی ٹائم دیا. میں نے بازار کی پوری ٹیم ہماری جا کر وہاں پہ 3 گھنٹے انتظار کرتے رہے، اور یہ لوگ نہیں آئے کیونکہ یہ آ نہیں سکتے تھے. اپنی ٹیم کو لے کر آنا تھا، تو وہ ٹیم کو بوکس انہوں نے نام لکھے لسٹ بنائی ہوئی تھی، تو اس کی وجہ سے وہ ان کے ساتھ آ کر بیٹھتے نہیں تھے. تو یہ نہیں آئے. یہ بقول ایسی صاحب کو پتا ہے، اس نے اپنے طور پہ 2 دفعہ اس نے ٹائم دیا، تو یہ غیر حاضر ہے. تو پھر بھی میں نے گزارش یہ کی کہ بھائی آپ ایسا کریں خدارا کہ یہ الیکشن آپ کروائیں. اگر الیکشن نہیں کراؤ گے تو یہ مطلب ہے اس کا آپ لوگوں کے ساتھ تعاون بھی نہیں ہوگا. کل انتشار پھیلیں گے یا جیل نرخنامے بھیجتے ہیں، تو ان کو پتہ ہی نہیں ہے. ادھر مطلب ڈی سی کو بھی نہیں پتا کہ بازار میں نرخنامہ کیا ہے جب تک تاجر موجود نہ ہو. ہم تو ایسے کرتے تھے کہ ہمارے تاجر برادری ہوتی تھی، جو بڑے ڈیلر تھے وہ ایک کمیٹی بیٹھتی تھی، وہاں پہ بیٹھ کر ایک ریٹ کا تعین کرتے تھے، اس کے مطابق نرخنامہ ایشو ہوتا تھا، اس پہ ہم لوگ عمل درآمد کرتے تھے. اور اس پہ آج دن تک کوئی کسی قسم کا آج بھی نہیں آیا. تو آج میرا یہ ایک درخواست ہے ڈی سی صاحب کو، خصوصی میری ریکویسٹ ہے کہ میں نے اس کو درخواست بھی دی ہوئی ہے، اس پہ عمل درآمد ایسی صاحب نے بھی نہیں کیا. ایسی صاحب نے مجھے 2 ٹوک الفاظ یہ کہا کہ یہ الیکشن میں نہیں کروا سکتا ہوں، ہمارے اس میں جملے میں نہیں آتے. تو مجھے بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، یہ ابت آباد میں الیکشن ہوتے ہیں، ہری پور میں الیکشن ہوتے ہیں، بٹ گرام میں الیکشن ہوتے ہیں. ابھی یہ انقریب ہمارے دوست ہیں اس میں چتھر میں، وہاں کے الیکشن ہوئے ہیں. تو مجھے ایسی صاحب کی اس باتوں میں بڑا افسوس ہوتا ہے کہ وہ مجھے کہہ رہا ہے کہ بھائی یہ ہمارے تیرے اختیار میں نہیں ہے. تو آج میں ایک ڈی سی صاحب کو میری ایک درخواست ہے کہ یہ ایک بڑا ایشو نہ بنایا جائے، کیونکہ یہ ایشو بنے گا تو پھر جو ہے نا یہ بہت بڑا ایشو بن جائے گا. کل کو خدا نہ خواستہ اس بازار میں اگر کسی ایسی صاحب آتا ہے، کئی دفعہ یہ ہوا ہے،
मैंने रोका है बाजार वालों को कि भाई आप लोगों ने कभी भी गलत नहीं करना, हमारे बाल अफसर हैं, उनकी हमने इज्जत रखनी है। तो कल अगर ऐसी नौ बताई, अगर इस पे बात पे हमारी बात पे अमल दरामद ना हुआ तो फिर ऐसा है कि डिपार्टमेंट जिम्मेदारी उनकी अपनी होगी, यहाँ पे जो कुछ भी होगा उसकी जिम्मेदारी हमारे ऊपर नहीं आएगी, होती है। तो मैं बार बार कहता हूँ कि इलेक्शन करवाएं, अगर इलेक्शन करवा कर जो भी सिलेक्ट होकर आता है, इसमें ये नहीं है, जरूरी नहीं है कि या मैं आऊंगा या और जो भी आएगा उसके साथ हम लोग तावन भी करेंगे। और इसमें हुकूमत की, डिपार्टमेंट की, ये जरूरत डिपार्टमेंट की है, हम तो उनके लिए कर रहे हैं, उनकी सहूलत के लिए कर रहे हैं। इसमें हमें यहाँ पे कोई फंडिंग नहीं देता है कि कोई फंडिंग दे तो हमारा कोई लालच हो कि भाई ये मतलब इसके लिए ये लोग कर रहे हैं, इसके लिए हम नहीं कर रहे हैं, हम अमन अमान के लिए ये कर रहे हैं कि एक टीम बनेगी तो उस पर अमन अमान आएगा। इसमें मेरी ये गुजारिश है कि डीसी साहब को फिल फॉर हमारा इस बात को सीरियस लें और फिल फॉर इलेक्शन करवाएं, एक बात। दूसरी बात ये है, यहाँ से आज से पहले पांच साल गुजरे तकरीबन, इन पांच सालों में ये मैं मेरे बाजार में कोई किसी किस्म का एक पैसे का काम नहीं हुआ है, एक एक किसी सफाई बिल्कुल इस बाजार की सफाई तक नहीं हुआ। लोग मतलब तरस रहे हैं, यहाँ पे इन्होंने अगर बिल भी बनाए हुए भी, मैं तो कहता हूँ इनके इसकी इंक्वायरी होनी चाहिए कि इन पांच सालों में अगर जो भी इन्होंने फंडिंग मतलब बनाए हुए हैं या सफाई के नाम पे या किसी और चीज के नाम पे, तो ये बॉक्स है। मैं ये कह रहा हूँ कि ये बॉक्स है, यहाँ पे हमारी आज तक बाजार में कोई किसी किस्म की सफाई भी नहीं हुई और कोई किसी किस्म का वाटर सप्लाई का काम भी नहीं हुआ। आज मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि पूरे बाजार में हमारे होटल वाले हैं बेचारे, मतलब है यहाँ से मेरी बात सुने, 500-600-700 हजार रुपए देकर एक सजुकी पे जाकर उधर से पानी लाते हैं नालों से, यहाँ पे पानी नहीं है, पानी की किल्लत है। और दूसरी बात यह है कि हमारी आवाम जो इर्द गिर्द रहती है वो भी पानी से महरूम है, जगह जगह लीकिंग है, ये मतलब उनको ठीक करना चाहिए। अमली काम अगर जब कमेटी होगी बाजार की बनेगी तो ये काम भी अमली होंगे और ये दूरियां भी खत्म हो जाएंगी। कमेटी बनी है तो एक ताजर है हमारा फजरमान राम है उसका, और दूसरा उबैद है, ये तो सिविल डिफेंस का ये एक इदारे का मुलाजम है सिविल डिफेंस का, और ये दूसरा एहसान है जो अभी सदर रहा है वो भी सिविल डिफेंस का, उससे तो इस्तीफा देकर चला गया। और ये मतलब यहाँ पे चल रहा है, डीसी साहब के साथ प्रोग्रामे भी बना रहे हैं, और फिर यहाँ पे कोई भी प्रोग्राम होता है तो इनको बुलाया जाता है। तो ये खुदा के लिए ये ना करें, ये इंतजार होगा और ये बात मेरी बड़े तक जब पहुंचेगी तो ये बात बहुत बड़ी बन जाएगी। तो मेरी गुजारिश है कि फिल फॉर इलेक्शन हो, इलेक्शन में जो भी आता है हम उसको वेलकम करेंगे, उनके साथ मिलकर हमने बाजार की खिदमत करनी है, हमने अपने ताजरों की खिदमत तहफ़ करना है। तो ये चीजों पे अमल दरामद होनी चाहिए, अगर इस पे अमल दरामद ना हुआ, मैं इस स्टेज पे भी नहीं आना चाहता था कि ये अमन अमान से ये मसला हल हो जाए। तो आज अगर इस पे अमल दरामद ना हुआ तो मैं एक हफ्ते का टाइम देता हूँ, एक हफ्ते का मैं टाइम देता हूँ। अगर इस हफ्ते में अगर कोई भी अगर अमल दरामद की कोई बात ना आई तो इस पे एहतजाज भी होगा, एहतजाज भी होंगे और वोले भी होंगे, और तमाम इदारे जितने भी यहाँ पे इदारे काम कर रहे हैं हमारे डासू जिले डासू में, उनको मेरी ये रिक्वेस्ट है कि ये बिल्कमैनों से गुरेज करें और मतलब इनकी किसी बात पे सीरियस ना लें और अमल भी ना करें वो, क्योंकि उस पर अगर आप लोग अमल करोगे तो कल के लिए ये आप लोग भी जवाबदार होंगे। तो इस पे अमल दरामद आप जो भी इदारा है इनकी बातों पे अमल दरामद नहीं करना है। जो अभी मुझे कह रहा है कि मैं सदर हूं और फिर रहा है वहां पे, वो तो हमारा बाजार का हिस्सा ही नहीं है, वो तो हमारा बाजार का हिस्सा ही नहीं है, वो तो जो नारा मारता है उसके नारे के पीछे खड़ा होता है। अभी जो भी नारा मारेगा उसके नारे के पीछे खड़ा होता है एक बिल्कमैन आदमी है। तो ये मेरी एक आखिरी लास्ट गुजारिश है कि एक हफ्ते के अंदर अंदर इस चीज पे सिरे गौर करें और इस पे अमल दरामद तो होना चाहिए, अगर ना हुआ तो फिर हमें मजबूरन एहतजाज पे आना पड़ेगा।
अभी आप लोग ये जामा मस्जिद रोड है हमारा, जामा मस्जिद रोड है, नमाजों के लिए आप लोग सब जाते हैं, यहाँ पे हमारी तमाम आवाम जाती है, तो उनका मस्जिद में पहुँचने तक उनके कपड़े मतलब है जो है मेरी बात सुने बर्बाद हो जाते हैं, पानी जगह जगह मतलब है वो जा रहा है, ये कोई अंधेरे की बात नहीं है, ये सामने की बात है। उसके बाद ये डिस्ट्रिक्ट रोड है, डिस्ट्रिक्ट रोड की आप हालात आप खुद देखें, हमारे बाला अफसर भी इसी रोड पे गुजर रहे हैं, उनके हालात उनके सामने हैं, उनको खुद देखें कि क्या हालात है। ठीक है जी, दूसरी बात, एक दरख्वास्त मेरी खुसूसी और है, यहाँ पे हमारे तकरीबन एक आदमी तो मतलब है वो फौत हो गया डेंगू वायरस की वजह से, ये मैं खुसूसी डीसी साहब को मेरी एक दरख्वास्त और अपील है कि डेंगू वायरस यहाँ पे तकरीबन 9 अनकरीब कोई मेरा ख्याल है 25-26 बंदों की शिकायत हमारे पास हुई अस्पताल में, वहाँ पे एडमिट है अहमदाबाद में, कोई मतलब है मैगवरा में है, कोई मानसेरे में, तो यहाँ पे एक दफा एक सजुकी आई है, तो मैं तो हैरान हो गया उस दिन उस सजुकी को देखकर, मोटरवे पे गाड़ी चलती है ऐसे गियर लगाया हुआ, एक धुआं छोड़कर वो चला गया कुछ कबीला तक चला गया और यहाँ से मस्जिद तक चला गया, कॉलोनी तक चला गया, वापस चला गया, तो इससे डेंगू की खात्मा नहीं हो सकती है। सरकारी टेस्ट तमाम डिस्ट्रिक्ट जिलों में सरकारी टेस्ट होते हैं और स्पेशल फंड है उसके लिए, हर डिस्ट्रिक्ट में स्पेशल फंड है उसके लिए, तो वो जाकर मतलब है अपना सरकारी टेस्ट कराता है, जो ठीक है वो मतलब भी टेस्ट कराता है, जनों में शकूक है, तो यहाँ पे सरकारी टेस्ट नहीं है, प्राइवेट टेस्ट जो है यहाँ पे कर रहे हैं। मैंने सुना है कि उस तकरीबन 1200 रुपया वो टेस्ट के लेते हैं, तो ये एक गरीब आदमी हर आदमी नहीं करवा सकता है, तो फिलफौर सरकारी ये टेस्ट भी होने चाहिए और इस पे गौर होना चाहिए, और ये सर्वे बार बार मतलब है जो है ना जी इसको इसका सर्वे ये धुआं करवा देंगे कि यहाँ पे एक दिखलावे का काम होता है, हर काम एक इदारे भी दिखलावे के करते हैं, मुझे बड़े अफसोस के साथ इसको कहना पड़ता है कि यहाँ दो तीन बोटियां दो तीन कुत्तों को डालकर चले गए और यहाँ पे कुत्ते पागल कुत्ते होने चाहिए, इतने कुत्ते हो गए कि हिसाब ही नहीं है, तो ये हमने अभी टीवी में हर बंदा देख रहा है कराची का क्या हालात बना हुआ है, ये पागल कुत्तों की वजह से, ये पागल कुत्तों की इस पे मतलब है ये खत्म होना चाहिए, इसका मतलब है भरपूर वो दवाइयां डालें, ये ना करें कि यहाँ दिखलावे के लिए तो दो तीन बोटियां लाकर दो तीन कुत्तों को डालकर चले गए, तो इस पे गौर होना चाहिए। सर के मेरी एक गुजारिश थी कि यहाँ पे एक इंतजारगाह बने, ये मैंने एक PC1 भी बनाकर मैंने अपने दौर में दिया था, लेकिन बाद में जब मैं चला गया हूँ दूसरा मतलब टीम आई है, तो उन्होंने बॉक्स वहाँ पे ये सामने बाजार के एंड पे उन्होंने ऐसी जगह में वो बनाए, तकरीबन 5-6 लाख रुपए मेरे रसाई के मुताबिक इन्होंने वो फंड आया था, वो फंड वहाँ पे एक दो पिलर और तीन दीवारें के लगाकर ऊपर दो चादरें लगाकर उस फंड को उन्होंने हजम किया हुआ है। आप अभी देखेंगे नामो निशान उसका नहीं है इंतजारगाह का, ये सरकारी फैसे आवाम के पैसे फजूल जया इन्होंने खर्च किए हैं, तो इसके ऊपर भी भरपूर एक्शन लेना चाहिए और हमारे लिए इंतजारगाह का बंदोबस्त होना चाहिए, ये मेरा DC से खुसूसी रिक्वेस्ट है। तो यहाँ पे मैं अपनी बात को खत्म करना चाहता हूँ।